तो देखिए गाइस, एक हमारे को कॉल आया है फ्रिज का। सैमसंग की फ्रिज है, सिंगल डोर की, जिसे कस्टमर ने परचेज़ किए हुए 3 मंथ ही हो रहा है। वो कह रहा है साउंड का प्रॉब्लम आ रहा है, तो जाके चेक करते हैं हम क्या प्रॉब्लम आता है। उसमें प्रॉब्लम, साउंड का प्रॉब्लम कंप्रेसर की तरफ से आ रहा है। देखते हैं जाके, आपको बताता हूँ मैं आगे क्या होता है, कैसे चेक करना है। भाई रास्ते में देखिए हमें कितना अच्छा व्यू देखने को मिल रहा है। रास्ते में जा रहे थे हम, कस्टमर एक गाँव में रहता है, वो गाँव में जाते हैं रास्ते में, बहुत ही प्यारा व्यू लग रहा था यहाँ पे। तो हमने एक छोटी सी क्लिप निकाल ली है। तो अपन शुरुआत अपने मदरबोर्ड से चेक करने का से करते हैं। मदरबोर्ड में अगर वायरिंग अगर कुछ मिल जाए तो भी शॉर्ट सर्किट होता है, जिससे कंप्रेसर में साउंड आता है। तो अपन ये अभी खोल रहे हैं, देखते हैं अंदर क्या होता है, चेक करके बताते हैं आगे क्या होगा। जब तक के लिए आप लोग ये फ्रिज देख लो, सिंगल डोर की सैमसंग की फ्रिज है, एकदम न्यू फ्रिज है। ऊपर देखते हैं मदरबोर्ड में क्या प्रॉब्लम है। कुछ प्रॉब्लम तो नहीं होगी शायद से, क्योंकि नई फ्रिज है ना, नए फ्रिज में तो प्रॉब्लम नहीं आता है। फिर भी थोड़े बहुत केस में चिमटी जाके अंदर काटती है वायरों को काटने से प्रॉब्लम आती है। अब चेक कर रहे हैं यहाँ पर, कुछ भी प्रॉब्लम तो नज़र नहीं आ रही है इसमें, बिल्कुल साफ़ दिख रहा है ये। कुछ भी चिमटी विमटी कॉकरोच वगैरह कुछ भी नज़र नहीं आ रहा है इसमें। ठीक है, इसका एक बार बैक साइड से भी चेक करते हैं निकाल के। इसके बैक साइड से भी कुछ नज़र नहीं आ रहा है मुझे, बिल्कुल साफ़ है ये। देखते हैं फिर अपन कंप्रेसर की कंटिन्यूटी चेक करते हैं। कंप्रेसर की कंटिन्यूटी चेक करने के लिए हमने मल्टीमीटर ले लिया है। मल्टीमीटर को बजर मोड पे लगा के हम कंटिन्यूटी चेक कर रहे हैं। स्पीडर की मदद से अपन ने वो निकाल लिया है। निकाल के जो 3 पिन होते हैं उसके कॉमन रनिंग स्टार, तीनों पे बारी बारी लगा रहे हैं। और इसकी कंटिन्यूटी तो बिल्कुल ओके है। साउंड मैंने म्यूट किया है, नज़र साउंड नहीं आ रहा होगा आपको, लेकिन कंटिन्यूटी तो ओके है। और इसके अर्थिंग भी ओके है, अर्थ बॉडी से कंप्रेसर से अर्थ भी नहीं आ रहा है, वो भी ओके है। तो इसका तो प्रॉब्लम नहीं है। अभी हमें घर की अर्थिंग चेक करना होगा। वोल्टेज चेक कर रहे हैं, वोल्टेज तो ओके आ रहा है। अर्थिंग चेक करेंगे अपन। एक बार अर्थिंग भी चेक कर लेते हैं। अर्थिंग का प्रॉब्लम अपने अर्थिंग दिखा रहा? सोना था, तो लगभग वहाँ पर अर्थिंग की कमी होती है आने वाले। अर्थिंग भी है, प्रॉब्लम क्या वो भी ओके है, है।